जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले ये मैं दिखाना चाहता हूँ कि जो आप एग्जाम हॉल में जो माहौल रहता है, आप देख सकते हैं कि किस तरह का माहौल आपको मिलेगा। चारों बगल सिर्फ आपको टाइपिंग की ही आवाज़ मिलेगी। दोस्तों, ये थी आपकी माहौल कैसे मिलेगी। दोस्तों, ये थी आपका पूरा स्क्रीन जो आपको स्क्रीन के ऊपर आएगा, जो TCS का जो नया पैटर्न है उसके आधार पर आप देख सकते हैं। यहाँ आपको टाइमिंग शो हो रही होगी। दोस्तों, 10 मिनट की आपको टाइमिंग दी जाती है। SSC की एग्जाम देख सकते हैं। और ये आपको जो भी कंटेंट रहेगा ऊपर इस तरह से जो अपर बॉक्स देख रहे हैं, आपको अपर बॉक्स में कंटेंट लिखा हुआ आएगा और नीचे वाले बॉक्स में आपको इस तरह से टाइपिंग करनी है, जिस तरह से मैं आपको करके दिखा रहा हूं दोस्तों। और आप सबसे राइट साइड में देख पा रहे होंगे, फोटो के जस्ट नीचे में वहां काउंट चल रहा है, की स्ट्रोक्स काउंट चल रहे हैं, वर्ड काउंट चल रहे हैं। आप सभी वहां भी नज़र एक बार मारते चलेंगे कि आपका कितना काउंट हो रहा है। और इस तरह से आपको स्क्रीन पे देख के ही दोस्तों काउंट करनी है। तो दोस्तों, ये थी नई पैटर्न जो अब SSC में भी लागू होगी। CHSL CGL का टाइपिंग हो या NTPC का टाइपिंग हो, तो इसी तरह से आपकी टाइपिंग ली जाएगी। दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।